Next chemical properties of metals is what happens when metal reacts with acids. Okay. Reaction of metals with acid. Reaction of metals with acids. Okay. So all the metals do not react with acids. Those metals which are less reactive than hydrogen, okay, so they are not react with acids. Okay? But in general case, metal when react with acid, metal plus acid, so they form salt plus hydrogen gas. They liberate hydrogen gas from the acid. Not all the metals, copper, gold, silver, mercury, they do not liberate the hydrogen when they react with acid. Clear? But most of the metals react with acid and form hydrogen gas. For example, if we take some metal and put all the metals in different containers which having acids. In activity, I will show you that different metals, how they react with the HCl acid. Okay? Not they only react with HCl acid, but they react with other acids also, like HNO3, H2SO4. If we take sodium, potassium, calcium, aluminium, magnesium, zinc, etc. So they react with acid and form hydrogen gas. Example, suppose aluminium react with HCl, so it will produce AlCl3 plus H2 gas. This symbol, this upward arrow shows the liberation of hydrogen gas. Zinc, remember one thing, you have to practice the balance each and every equation. Okay. Zn plus HCl. ये सिर्फ skeleton है reaction के, आपको balance करना है, आपको मैंने सिखाया हुआ है कि कैसे आप balance करेंगे reaction को, तो आपकी practice भी होती जाएगी. It form ZnCl2 plus H2. Magnesium also react with HCl and produces MgCl2 plus H2. These are the salt. कौन से salt? Is acid के salt. ठीक है? क्योंकि negative part of the acid being a part of salt. So these are the reaction of acid with metals. But the reactivity of metals with the same acid is different. Different metals react differently. Okay, some metals react very vigorously and all the reactions with acid are exothermic. ये हो सकता है किसी का exothermic nature थोड़ा कम हो. Exothermic means वो reaction जिसमें heat evolve हो रही है. Okay, so heat evolve हो रही है, हम कैसे देखेंगे? With the help of thermometer. Thermometer में यदि mercury level ऊपर हो रहा है, इसका मतलब वहाँ वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है. सो एक्टिविटी में आप देख लोगे कि टेम्परेचर कैसे राइज हो रहा है. ठीक है, तो हर एक सॉल्ट की, सॉरी, हर एक मेटल की एसिड से रिएक्शन एक्सोथर्मिक है. फिर भी जैसे मैग्नीशियम की एक्सोथर्मिक एक्टिविटी बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू एल्यूमिनियम या जिंक. ठीक है, बट कैल्शियम, पोटेशियम और सोडियम, ये तो बहुत तेज रिएक्शन करते हैं, बहुत फास्ट रिएक्शन करते हैं, बहुत विग्रस रिएक्शन करते हैं एसिड के साथ में. तो अभी तक हम ये देख रहे थे कि द रिएक्टिविटी ऑफ मेटल्स हम कंपेयर किस बेस पे कर रहे थे. हमने वाटर से रिएक्शन करा, एयर से रिएक्शन करा के देखा, वाटर से रिएक्शन करा के देखा, फिर हमने, अब हम एसिड से रिएक्शन करा के देख रहे हैं. ठीक है, तो हम एयर से डिफरेंटली वो रिएक्ट कर रहे थे. मतलब हम सिर्फ ये ग्राउंड नहीं ले सकते हैं
कि कोई भी मेटल, ये जो मेटल्स है ये एयर से इस तरह से उनकी रिएक्टिविटी डिक्रीज हो रही है तो ये लीस्ट रिएक्टिव है? नहीं, हमने वाटर से भी करके देखा, उसमें भी हमें डिफरेंस दिखा। अब एसिड से करके देखते हैं हम कि इनमें रिएक्टिविटी का ट्रेंड क्या आता है। जो हम एसिड से रिएक्शन करते हैं तो सबसे ज्यादा विग्रस या एक्सोथर्मिकली रिएक्ट करता है पोटेशियम, सबसे पहले पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम, फिर मैग्नीशियम, फिर एल्यूमिनियम, देन जिंक, देन आयरन, देन लेड, इस तरह से ये रिएक्ट करते हैं। तो भाई कौन से मेटल नहीं करते हैं? कॉपर, मर्करी, सिल्वर, गोल्ड, ये एसिड से रिएक्शन करके हाइड्रोजन लिबरेट नहीं करते हैं। क्लियर है? तो सी द एक्टिविटी। दिस एक्टिविटी शोज द रिएक्टिविटी ऑफ मेटल विद एसिड्स। ओके, फॉर दिस वी विल टेक डायलूट HCl एंड फोर मेटल्स, कॉपर, मैग्नीशियम, जिंक एंड एल्यूमिनियम। ओके, दिस इज एल्यूमिनियम, हमारे पास फोर मेटल्स हैं एंड वी विल टेक फोर थर्मामीटर्स, है ना? सो फोर थर्मामीटर्स हैविंग सेम टेम्परेचर, वी विल टेक द HCl एसिड इन ऑल द फोर बीकर्स। This is HCl in all the four beakers. Now we put thermometer as well as metal. Okay. So aluminium, zinc, magnesium and copper. See the reactivity. Okay, magnesium is dancing and floating on the surface of acid and zinc produces bubbles in very huge amount and aluminium is also producing bubbles. Okay, so all the metals produces hydrogen gas. Okay, let we check the temperature. We will put thermometer in each. Okay, so we clearly see that zinc and magnesium react vigorously. Okay, and aluminium is also react with acid. अच्छे से देख रहे हैं, छोटे छोटे बबल्स उठ रहे हैं, कितने तेजी से, धीरे धीरे बहुत फास्ट होते जा रहे हैं, बट इतना कंफर्म है कि ये मैग्नीशियम जो है वो फ्लोट कर रहा है, बाकी मेटल अभी फ्लोट नहीं कर रहे ना, सिर्फ मैग्नीशियम फ्लोट कर रहा है। ये देखिए मैं फिर से एक ले रही हूं, आप देखेंगे मैग्नीशियम फ्लोट करेगा उस पर। क्यों करता है? क्योंकि उसकी सरफेस पर बबल्स डिपॉजिट हो जाते हैं तो डेफिनेटली वो उसे ऊपर फ्लोट कराते हैं। ठीक है, अब हम इनका टेम्परेचर देखते हैं। ठीक, एल्यूमिनियम का जो टेम्परेचर है आप देखिए, एल्यूमिनियम का टेम्परेचर 30 तक गया हुआ है। ओके, एंड हियर सेकंड, ये एल्यूमिनियम का था, एल्यूमिनियम में हमने येलो कलर वाला वो लिया हुआ है, आप देखेंगे, सॉरी मैं इसे इस तरह से करती हूँ, आप ये देखिए इसमें एल्यूमिनियम में ये 30 तक गया हुआ है, इसके केस में 34 तक गया हुआ है, 33 तक गया हुआ है। ठीक है, ये क्या है हमारा जिंक, जिंक के केस में 32 तक गया है। ओ माय गॉड, इन केस ऑफ जिंक मैग्नीशियम इट राइजेज अप टू 38। ये मैग्नीशियम का कंटेनर था, मैग्नीशियम प्लस एसिड, सो इसका टेम्परेचर 38 तक गया हुआ है। एंड कॉपर प्लस एसिड, इसने तो रिएक्शन ही नहीं किया। ठीक है, सो यहाँ पर क्या हो रहा है, हम ये देख रहे हैं तीन मेटल रिएक्ट कर रहे हैं बट फोर्थ वन इज नॉट रिएक्टेड विथ एसिड। सो कॉपर ने रिएक्ट नहीं किया है क्योंकि वो लीस्ट रिएक्टिव है, वो एसिड में से हाइड्रोजन डिस्प्लेस नहीं कर रहा है, लेकिन बाकी को आप देखिए वो क्लियरली डिस्प्लेस कर रहे हैं हाइड्रोजन गैस। ठीक है, लेट मी चेक देयर टेम्परेचर अगेन, हमें कुछ देर वेट करके फिर से इसके टेम्परेचर नोट करना है। ये जा रहा है 50 के अबव। ठीक है, ये एल्यूमिनियम प्लस HCl का है, ये 51 के करीब इसका टेम्परेचर जा रहा है। एंड दिस इज जिंक प्लस
second test tube. It goes to 36 and magnesium plus acid, this is 38, near about 38. Okay, so all the metals react differently. After seeing the activity, it doesn't mean that metals are always react with only HCl acid. No, they react with sulfuric acid also, and they react with HNO3 also. But with the HNO3 acid, with nitric acid, they reacted differently. They do not produce hydrogen gas when they react with nitric acid. Okay, why it is so? Because HNO3 is nitric acid. HNO3 kya hai? Nitric acid. Okay, and this is an oxidizing acid. Okay, ये oxidizing acid है या agent भी कह सकते हैं. Means HNO3 oxidation करता है. बहुत ध्यान से समझेंगे. When metal react with acid, so it will produce salt plus hydrogen gas. Okay, but with the help of oxidizing agent or nitric acid, ये जो nitric acid हमने लिया हुआ है, इसके place पर it will take nitric acid, so it oxidizes the produced hydrogen gas into water. इस hydrogen gas को वो oxygen, actually nitric acid oxidizing agent है, and oxidizing agent liberates nascent oxygen or atomic oxygen or highly reactive oxygen. So it will combine with the hydrogen and form H2O. Means oxidizing agent ने hydrogen को oxidize कर दिया. आपने first chapter में पढ़ा हुआ है oxidation. ठीक है, तो addition of oxygen is oxidation. So oxidizing agent ने इसे oxidize कर दिया. तो आपको hydrogen तो नहीं मिलेगा. ठीक है, तो nitric acid के साथ में जब भी metal react करेंगे तो आपको water molecule तो मिलेगा. But साथ में आपको और क्या मिलना है? Okay, so जो nitric acid है वो किस में convert हो जाएगा? ये हमारे पास depend करता है कि nitric acid किस metal से reaction कर रहा है. फिर से नाइट्रिक एसिड लिबरेटेड हाइड्रोजन को तुरंत वाटर में कन्वर्ट कर देती है, तो आपको हाइड्रोजन गैस तो नहीं मिलेगी. पहला पॉइंट तो ये आपने अच्छे से याद कर लीजिए. सेकेंड पॉइंट, द साइड प्रोडक्ट और द रेसिड्यू और द रिमेनिंग पार्ट ऑफ नाइट्रिक एसिड. नाइट्रिक एसिड ने ऑक्सीडाइज कर दिया, अब वो क्या बन रहा है ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि मेटल कौन सा है. ओके, मेटल टू मेटल साइड प्रोडक्ट विल बी वेरीड, वेरी करेंगे. ठीक है, सो क्या क्या ऑप्शन है हमारे पास नाइट्रिक एसिड के साइड प्रोडक्ट बनाने में? सो मेटल नाइट्रिक एसिड सॉल्ट बनेगा प्लस वाटर बनेगा प्लस. अब ये जो प्लस है ये क्या क्या हो सकते हैं, इधर देखिए आप. ओके, दीज आर N2O, NO, NO2, कुछ भी ये क्या बनेंगे इस पे डिपेंड करेगा. ठीक है, तो जो साइड प्रोडक्ट बनना है ये क्या है, नाइट्रस ऑक्साइड. दिस इज नाइट्रस ऑक्साइड, दिस वन इज नाइट्रिक ऑक्साइड, and this is nitrogen dioxide. Clear है? तो ये side product इस metal पे depend करेंगे. ठीक है, तो बस आप nutshell में एक बात समझ लीजिए, HCl से जब भी reaction करेंगे metals, तो maximum metals they liberated hydrogen gas. When metals react with nitric acid, so they do not produce hydrogen gas. Instead of hydrogen gas, they will produce water molecule. Why? Because the liberated hydrogen is oxidized by the nitric acid, because nitric acid is an oxidizing agent. Clear? And the side product of this reaction is depend on the
metal what we have taken. Okay? So the side product may be nitrous oxide, may be nitric oxide or nitrogen dioxide. In higher classes, you will study which metal produces this or this or this. Clear? Metals react with sulfuric acid also, and they again produces hydrogen gas, but sort of sulfuric acid we will get. जैसे HCl से reaction किया था, तो हमें chlorides मिले थे, sulfuric acid से reaction करेंगे, तो sulfate मिलेंगे. Simple reaction देख लेते हैं. Zn plus H2SO4, ZnSO4 plus H2. Simple. Magnesium plus H2SO4, they also MgSO4 plus H2. Simple. Plus nitric acid with thoda sa koya. Okay. So, on the basis of this reaction and observation in activity, we conclude that the potassium is highly reactive than sodium, then कैल्शियम. ये दोनों बहुत विग्रसली करेंगे, ये करेगा तो लेकिन थोड़ा कम. ठीक. देन मैग्नीशियम, फिर एल्यूमिनियम, जिंक, एफी. बहुत लंबी लिस्ट है लेकिन लास्ट में आप लिख दीजिएगा एचजी, कॉपर, एचजी, एजी, एयू. ये हमारी लिस्ट आ रही है, बहुत सारे मेटल्स हैं. आपको अभी तो है भी नहीं सिलेबस में मेटल्स के इतने नेम, सो लास्ट में तो ये बंदे आना ही आना है. ये बहुत कम रिएक्टिव है, मींस दे डू नॉट लिबरेट हाइड्रोजन व्हेन दे रिएक्ट विद एसिड. ठीक है, क्लियर है? अब इनके केस में ये दोनों जब एसिड से रिएक्शन होती है, so they liberate HCl or H2SO4. When we put magnesium or calcium in HCl, in activity you clearly see the magnesium is floating on the surface of acid, HCl acid. Why it is so? Because the bubbles of hydrogen stick over the surface of calcium and magnesium. By this way, the piece becomes lighter. एंड वो बबल्स ऊपर जाना चाहते हैं और उसकी सरफेस पर है तो उनको भी फ्लोट कराने लगते हैं. तो कैल्शियम और मैग्नीशियम फ्लोट करते हैं, उसका रीजन हाइड्रोजन गैस के बबल्स उसकी सरफेस पे स्टिक हो जाते हैं, इसलिए वो फ्लोट करता है. व्हेन मेटल रिएक्ट्स विद अदर मेटल्स, अदर मेटल्स, यू नो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. What is this? Displacement reaction में आपने क्या पढ़ा था? In displacement reaction, you studied about the reactivity of metals. Okay? We discussed in previous chapter. So, in displacement reaction, the highly reactive or more reactive element displaces the least reactive metal in its from its salt solution. More reactive metal displaces the less reactive metal from its salt सोल्यूशन. आपने ये पढ़ा हुआ है पहले से. ओके, एग्जांपल में आपने लिया था कॉपर सल्फेट प्लस जिंक, सो इट विल डिस्प्लेस द कॉपर फ्रॉम कॉपर सल्फेट सोल्यूशन एंड बिकम अ पार्ट ऑफ सॉल्ट सोल्यूशन. कॉपर सल्फेट में जिंक ने कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया, तो सॉल्ट सोल्यूशन ऑफ कॉपर, दिस इज
salt solution of copper, and copper is less reactive than zinc. So zinc displaces the copper from its salt solution and become a part of salt solution. अब वो उसका salt बन गया zinc का, तो highly reactive metal ने displace किया less reactive metal को. तो simple सा है, मतलब अब हम actual reactivity इनकी देख पा रहे हैं. तो all the experiments shows the reactivity comparison in a series form. We make a series on the basis of all the experiments. So we will get a reactivity series. तो रिएक्टिविटी सीरीज में क्या बताते हैं, ज्यादा रिएक्टिव मेटल्स को हमने ऊपर प्लेस कर रखा है. अभी मैंने जो आपको सीरीज लिख के दी थी वही तो रिएक्टिविटी सीरीज है. क्लियर है? तो जो बंदा ऊपर है, सपोज हम ले रहे हैं कैल्शियम लिया हमने, पोटेशियम सोडियम कैल्शियम मैग्नीशियम एल्यूमिनियम. मान लीजिए हमने, आपको इस पे बेस्ड क्वेश्चन आएंगे ही बोर्ड एग्जाम में भी, और आप ध्यान रखिएगा एल्यूमिनियम जिंक आयरन एक्सेट्रा, हम यही आपकी प्रैक्टिस कर रहे हैं. ठीक है, इस बात की. मान लीजिए आपके पास ये रिएक्टिविटी है, रिएक्टिविटी डाउन द सीरीज डिक्रीज हो रही है. ठीक है, सपोज आपके पास सोडियम का सॉल्ट सॉल्यूशन है, सोडियम का सॉल्ट सॉल्यूशन है. ये सीरीज ये बता रही है कि पोटेशियम ज्यादा रिएक्टिव है सोडियम से एंड कैल्शियम इज लेस रिएक्टिव देन सोडियम. इफ यू हैव टेकन सोडियम सल्फेट और सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन एंड सम अमाउंट ऑफ पोटेशियम मेटल विल पुट इन ऑन इन दैट कंटेनर. ओके, सो इज देयर एनी चेंज और इज देयर एनी रिएक्शन विल हैपन? यस. क्यों? क्योंकि पोटेशियम जो है वो हाईली रिएक्टिव है. तो क्या करेगा, सोडियम के सॉल्ट में से सोडियम को बोलेगा आप जाइए मैं आऊंगा, उसे वहां से डिस्प्लेस कर देगा. क्लियर है? तो ज्यादा रिएक्टिव है. बट इफ यू हैव टेकन सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन एंड पुट सम कैल्शियम और सम मैग्नीशियम, सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन में यदि आप इनमें से कोई भी मेटल लेते हैं रिएक्शन नहीं होगी. क्यों? क्योंकि ये लेस रिएक्टिव है तो उनमें उतनी पावर ही नहीं है डिस्प्लेस करने की, तो डिस्प्लेस नहीं करेगी. ठीक है, तो यदि आपसे एक सीरीज दे रहे हैं, सपोज हम एक अननोन मेटल दे रहे हैं और आपसे ये बता दे रहे हैं कि आप इनको अरेंज करिए. ओके, ए बी सी. ठीक है, हमने आपको तीन मेटल दे रखे हैं. ए का सॉल्ट सॉल्यूशन है. ठीक है, ए के सॉल्ट सॉल्यूशन में यदि हमने सी मिक्स किया, ए का ये सॉल्ट सॉल्यूशन है, ये सॉल्ट सॉल्यूशन है, इसमें यदि हमने सी दिया ए एक्स प्लस सी, और इफ यू विल गेट ए प्लस एच सी, वॉट डज इट मीन? वॉट इंफॉर्मेशन यू विल गेट फ्रॉम दिस इक्वेशन? सिंपल, इफ सी डिस्प्लेसेस द ए फ्रॉम इट्स सॉल्ट सॉल्यूशन, इट मीन्स C is more reactive than A. इतनी सी तो बात है, ये तो समझना है. क्लियर है? मतलब इससे ये समझ में आ रहा है कि डिस्प्लेसमेंट हुआ मीन्स अगला बंदा जो आया वो पावरफुल है. इफ ए एक्स सॉल्यूशन रिएक्ट विथ बी एंड नथिंग इज हैपन, इट मीन्स बी में इतनी पावर नहीं थी कि वो ए को डिस्प्लेस कर सके, कोई रिएक्शन नहीं हुए. ये एक्स का ये मत समझिए, नो रिएक्शन. ओके, यदि कोई रिएक्शन नहीं हो रही है इसका मतलब बी ए से कम रिएक्टिव है. ठीक है, तो अब हमारे पास सीक्वेंस क्या है, बी सिंपल. क्लियर है? इस तरह से आप इसके इस पे बेस्ड जो सॉल्यूशन क्वेश्चंस आएंगे आपको ये सॉल्व करना. I will perform an activity by taking some metals and salt solution. Okay, so I have taken copper sulfate solution, zinc sulfate solution, ferrous sulfate solution, and magnesium sulfate solution. Okay,
ये मैंने सॉल्ट सॉल्यूशन ले लिया है, मेरे पास मेटल भी है, मेटल मैंने लिया है कॉपर, मैग्नीशियम, जिंक एंड सॉरी एल्यूमिनियम सल्फेट लिया मैंने, एल्यूमिनियम सल्फेट, ओके, जिंक एंड एल्यूमिनियम, ये चार मेटल लिए हुए मैंने एंड सॉल्ट ऑफ ऑल दीज मेटल्स आई विल आई हैव टेकन इन एक्टिविटी। अब मैं क्या कर रही हूं, कॉपर सल्फेट में मैंने कॉपर लिया, मैग्नीशियम लिया, जिंक लिया और एल्यूमिनियम लिया, ओके। कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में मैंने ये लिए सेपरेटली, मतलब मैंने इसकी चार टेस्ट ट्यूब बनाई, 1, 2, 3 एंड 4, ओके। कॉपर सल्फेट की हमने चार सेट बनाए, इन चारों सेट में मैंने इस तरह से ये मेटल इमर्स कर दी, ये है कॉपर सल्फेट, ओके। और टेस्ट ट्यूब हैविंग कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन एंड कॉपर इसमें, मैग्नीशियम इसमें, जिंक इसमें और एल्यूमिनियम इसमें, सेम हियर आई हैव टेकन 4 टेस्ट ट्यूब फिल्ड विद जिंक सल्फेट सॉल्यूशन, ठीक है। सब में हमने क्या किया, जिंक सल्फेट सॉल्यूशन पोर कर दिया, इसमें हमने कॉपर मेटल लिया, इसमें हमने मैग्नीशियम लिया, इसमें जिंक लिया, इसमें एल्यूमिनियम लिया, सेम है यहाँ पर भी हमने 4 टेस्ट ट्यूब ले ली, इनमें सब में हमने एल्यूमिनियम सल्फेट सॉल्यूशन लिया, देन कॉपर, मैग्नीशियम, जिंक, एल्यूमिनियम, इन हियर आल्सो मैग्नीशियम सल्फेट पोर इन ऑल द 4 टेस्ट ट्यूब, कॉपर, मैग्नीशियम, जिंक एंड एल्यूमिनियम। और ध्यान से समझिए, इसे चार सॉल्यूशन लिए और इन चारों के हमने चार चार सेट बना लिए, ठीक है। फिर हमने ये मेटल्स इसमें पिक किए, आफ्टर सम टाइम वी ऑब्जर्व दैट इन दिस केस, ओके, कॉपर सल्फेट is blue in color, so all the solutions do not have same color after some time. Why? Because copper is less reactive than magnesium, zinc and aluminium, okay. So magnesium, zinc and aluminium displaces the copper from copper sulfate solution, so the color of copper sulfate solution previously it was blue in color, but its color slowly disappeared or faded down. धीरे धीरे उसका कलर फेड होता जा रहा है और अलग उसका कलर ही अलग हो जाएगा, क्यों, क्योंकि ये व्हाइट कलर के होते हैं डिजोल्व करने पे कलरलेस, इसका मतलब है जो ब्लू कलर था वो थोड़ा थोड़ा सा फेडेड होने लगेगा, क्यों, क्योंकि कॉपर सल्फेट कॉपर आयन के फॉर्म में अब है ही नहीं, वो तो कॉपर मेटल डिपॉजिट होने लगेगा। और आप एक ऑब्जर्वेशन देखेंगे कि इन मेटल की सरफेस पर या बेस पर, मेटल की सरफेस पे या टेस्ट ट्यूब के बेस में आप ब्राउन कलर के डिपोजिशन देखेंगे, ये ब्राउन कलर का डिपोजिशन क्या है, कॉपर, तो यहाँ क्या रिएक्शन परफॉर्म हुई होगी, अच्छा इस टेस्ट ट्यूब में कोई चेंज नहीं आएगा, क्यों, क्योंकि कॉपर कॉपर सल्फेट में से कॉपर को डिस्प्ले कोई कॉम्पिटिशन तो चाहिए ना, तो वहां पर कोई रिएक्टिविटी डिफरेंस है नहीं, बंदा तो एक ही है, यहाँ क्या रिएक्शन हुई होगी, मैग्नीशियम प्लस कॉपर सल्फेट इट फॉर्म कॉपर प्लस मैग्नीशियम सल्फेट, ध्यान से देखिएगा ये सारे रिएक्शन फिर आपको खुद से बनानी है, ठीक है। मैग्नीशियम हाईली रिएक्टिव देन कॉपर, सो इट डिस्प्लेसेस द कॉपर फ्रॉम इट्स सॉल्यूशन एंड मेक अ ओन सॉल्ट। जिंक ने भी क्या किया, यहां जिंक लिखेंगे आप, इधर जिंक सल्फेट बना देंगे, कॉपर को डिस्प्लेस करेंगे, यहाँ ही है जिंक भी, अब जिंक क्या हो रहा है, जिंक की रिएक्टिविटी के हिसाब से आपको रिएक्टिविटी सीरीज में बताई थी, मैग्नीशियम लिया है अपने, फिर एल्यूमिनियम है, फिर जिंक है और फिर कॉपर है, ये इनकी रिएक्टिविटी है, ये रिएक्टिविटी है, रिएक्टिविटी ऑर्डर, इट मीन्स
अब हम यहाँ देखेंगे मैग्नीशियम सबसे ज्यादा रिएक्टिव है, तो डेफिनेटली जिंक से, जिंक सल्फेट सॉल्यूशन में से जिंक को डिस्प्लेस कौन करेगा? मैग्नीशियम करेगा और एल्यूमिनियम करेगा। जिंक तो जिंक को करेगा ही, और कॉपर में तो उतना पावर ही नहीं है कि वो डिस्प्लेस कर सके। तो इन दोनों टेस्ट में चेंजेस आएंगे, इसमें नहीं आएंगे। ठीक है, इधर आइए। यहाँ पर भी आप देखेंगे एल्यूमिनियम सल्फेट, अब एल्यूमिनियम कहाँ स्टैंड कर रहा है? एल्यूमिनियम मैग्नीशियम से तो कम रिएक्टिव है, पर जिंक एंड कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है। मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक और कॉपर में से हमने लिया एल्यूमिनियम का सॉल्ट सॉल्यूशन, मतलब इसका सॉल्ट सॉल्यूशन, तो सिर्फ मैग्नीशियम एल्यूमिनियम को डिस्प्लेस करेगा, बाकी ये दोनों नहीं कर पाएंगे। तो आप देखिए यहाँ रिएक्शन परफॉर्म करेगा, डिस्प्लेसमेंट होगा, यहाँ नहीं होना है, यहाँ नहीं होना है, यहाँ नहीं होना है। ठीक है, अब लास्ट सेट है मैग्नीशियम सल्फेट। सो मैग्नीशियम इस पूरी सीरीज में जो हमने ले रखे हैं उसमें से बॉस क्या है? मैग्नीशियम है, तो उसे तो कोई भी डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा। क्लियर है? तो अब आप एक्टिविटी और देख लीजिएगा। दिस एक्टिविटी शो the comparative reactivity of metals. Okay, so you know about the reactivity or comparison of reactivity of metals. Most reactive metal, in first chapter in displacement reaction you learn that most reactive metal displaces the less reactive metal from its salt solution. Clear? So these are the four solutions. Okay, copper sulfate, this is copper sulfate. Copper sulfate in solid state looks like this. Okay. And aqueous solution, this is aqueous solution of copper sulfate. Yeah, this is copper sulfate solution. Okay. Second, this is magnesium sulfate solution. Magnesium sulfate in solid state, white powder. Okay. On dissolve in water, it is colorless aqueous solution. This is magnesium sulfate solution, this was copper sulfate solution, and this is ferrous sulfate solution. Okay, ferrous sulfate light green color ka hai, but when we dissolve it in water, so it turned to brown color. Okay, so kyunki thoda der ho chuka hai ise bane hue, isliye ब्राउन कलर में कन्वर्ट हो रहा है, बिकॉज फेरस इज इन नाइन्थ क्लास यू लर्न अबाउट द ऑक्सीडेशन स्टेट और वैलेंसीज Fe2+ एंड Fe3+, तो Fe2+ इज ग्रीन इन कलर एंड Fe3+ ब्राउन इन कलर। सो इन डिजोल्व इन वेन वी डिजोल्व Fe2+ इन वॉटर, ऑटोमेटिकली इट कन्वर्टेड इन टू Fe3+, दैट्स वाई इट्स कलर इज चेंजेस टू ब्राउन। क्लियर? And this is zinc sulfate. Zinc sulfate solution is transparent because it is white color powder, and on dissolve in water, it is transparent in nature. Clear है? हमने चार test tube में चार चार sample ले लिए हैं। Clear है? अब हम इसमें different metals लेते हैं। ये copper है, मैग्नीशियम है, जिंक है और आयरन है। ठीक है, कॉपर, मैग्नीशियम, जिंक और आयरन, हम इन चारों सॉल्यूशन में सब मेटल पुट करेंगे। ओके, सो फर्स्ट कॉपर सल्फेट। कॉपर सल्फेट में हमने ये कॉपर मिक्स कर दिया, देखिए आप ये कॉपर इसमें है। ओके, फिर कॉपर से मैग्नीशियम सल्फेट। ओके, नेक्स्ट इज कॉपर इन फेरस सल्फेट, लास्ट इज कॉपर इन जिंक सल्फेट। क्लियर? कॉपर इन जिंक सल्फेट। नेक्स्ट मेटल मैग्नीशियम, वी पुट मैग्नीशियम इन सेकेंड टेस्ट ट्यूब ऑफ ईच सॉल्यूशन। ओके, दिस इज मैग्नीशियम इन सेकेंड टेस्ट ट्यूब, मैग्नीशियम इन थर्ड वन, मैग्नीशियम। ओके, एंड जिंक सल्फेट इज ऑल्सो हैविंग मैग्नीशियम रिबिन। ओके, हमने फर्स्ट टेस्ट ट्यूब में कॉपर लिया हुआ है, इसी सिक्वेंस में हम उसे मिक्स कर रहे हैं। ठीक है, सेकेंड में हमने मैग्नीशियम लिया हुआ है, इन थर्ड टेस्ट ट्यूब वी पुट जिंक मेटल।
In this solution, magnesium sulfate is also having zinc metal and iron sulfate, zinc ले लिया और zinc sulfate में भी हमने zinc metal लिया. Clear? अब last, iron. Okay? फोर्थ टेस्ट ट्यूब में हमने आयरन ले लिया, इसमें भी हमने आयरन लिया. मैग्नीशियम सल्फेट इज ऑल्सो हैविंग आयरन, आयरन सल्फेट इज ऑल्सो हैविंग आयरन एंड जिंक सल्फेट इज ऑल्सो हैविंग आयरन. क्लियर? अब हमारे पास चार सॉल्यूशंस हैं, उन ऑल द फोर सॉल्यूशंस हैविंग फोर डिफरेंट टाइप ऑफ मेटल्स. ओके, सो we will wait for few minutes and after that we will discuss about the reactivity of these metals. Okay, so keep in mind, more reactive metal displaces the less reactive metal from its salt solution. Clear hai? Magnesium sabse jyada reactive hai, iska matlab hai magnesium apne se less reactive se उसके मेटल को डिस्प्लेस करेगा. आप यहाँ देखिए, कॉपर सल्फेट की यदि बात कर रहे हैं तो कॉपर सल्फेट में मैग्नीशियम डिप करने पर आप इसका कलर चेंज देख रहे हैं. बाकी तीनों के कंपैरिजन में इसका कलर चेंज हो रहा है. ओके, हमें कुछ वेट करना पड़ेगा इस डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के लिए. ठीक है, हम कंपेयर कर सकते हैं, इसका कलर चेंज नहीं हो रहा है. इसका मतलब है कि कॉपर कॉपर के सॉल्यूशन में से किसे डिस्प्लेस करेगा? किसी को नहीं. मैग्नीशियम कॉपर को डिस्प्लेस कर रहा है. यहां पर आप देखेंगे जिंक, जिंक ने भी कॉपर के सॉल्यूशन में से कॉपर को डिस्प्लेस किया है. और आप देखिए जिंक के ऊपर ये ब्राउन कलर का, जिंक के ऊपर ये ब्राउन कलर के डिपॉजिट्स आ रहे हैं. तो इसका मतलब ये हुआ कि जिंक ने कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में से कॉपर को डिस्प्लेस किया है. ठीक है, आप यहाँ आयरन की बात करेंगे, आयरन में आप देखेंगे यदि ब्लू कलर इन चारों सॉल्यूशन में, जिस भी टेस्ट ट्यूब में ब्लू कलर फेंट होता है या फेंट पड़ते जाता है और ब्राउन डिपोजिशन होते जाते हैं, इसका मतलब है वो मेटल कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है. यहाँ हम तीनों टेस्ट ट्यूब में कलर चेंज होता हुआ देख रहे हैं, बस इसमें नहीं हो रहा है. इसका मतलब मैग्नीशियम, जिंक और आयरन ये तीनों कॉपर से रिएक्टिव हैं, ज़्यादा रिएक्टिव हैं. ठीक है, अब हम आते हैं इसमें, यहाँ पर आएंगे आप, ये है मैग्नीशियम. ठीक है, तो मैग्नीशियम में आप देख रहे हैं क्लियर, मैग्नीशियम में मैग्नीशियम रिबन का कोई रिएक्शन नहीं हो रहा है क्योंकि वहाँ कोई कंपटीशन की बात ही नहीं है. कॉपर चूंकि कम रिएक्टिव है इसलिए मैग्नीशियम में कोई चेंज नहीं ला रहा है, उसे डिस्प्लेस भी नहीं कर पा रहा है. ठीक है, यहाँ आप देखेंगे यहाँ भी ये मैग्नीशियम सल्फेट में हमने जिंक लिया है, यहाँ भी कोई चेंजेस नहीं है. क्यों? क्योंकि मैग्नीशियम तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, वो जिंक को डिस्प्लेस कर ही नहीं सकता है. ठीक है, इसमें देखते हैं यहाँ पर भी कोई चेंजेस नहीं आ रहे हैं. इसका मतलब है आयरन से भी ज़्यादा रिएक्टिव है. और वैसे भी हम देख चुके हैं कि मैग्नीशियम इन सब में सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, इसलिए यहाँ कोई भी चेंज आपको नहीं दिखेगा. ठीक है, इसमें देखिए कॉपर में फिर से अब टाइम होते जा रहा है, उस हिसाब से इनमें चेंजेस आ रहे हैं. ठीक है, कॉपर सल्फेट का ब्लू कलर ये रेफरेंस के लिए ले सकते हैं आप, इससे आप देखें कंपेयर करें तो इसमें कलर धीरे धीरे चेंजेस, कलर चेंज होता जा रहा है. मतलब यहाँ रिएक्शन हो रही है, डिस्प्लेसमेंट चल रहा है. ठीक है, आप मैग्नीशियम वाले रिबन के इसमें देखिए, मैग्नीशियम रिबन के में आप देखिए धीरे धीरे से ये बबल्स आ रहे हैं, आप देख पा रहे हो ये बबल्स आ रहे हैं, उसकी सरफेस से भी निकल रहे हैं, ये रिएक्शन हो रही है. ठीक है, अब आते हैं हम आयरन में. ठीक है, कॉपर आयरन से कम रिएक्टिव है इसलिए उसे डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा. ठीक है, कॉपर कॉपर आप देखिए कॉपर बिल्कुल वैसे ही रखा हुआ है जैसा दिया था हमने, ये कॉपर वैसे ही है. ठीक है, सेकंड में मैग्नीशियम में आप देखिए कितनी फास्ट रिएक्शन हो रही है, आपको दिख रहा है मैग्नीशियम रिएक्ट कर रहा है. ठीक है, तो मैग्नीशियम आयरन से ज़्यादा रिएक्टिव है, इसलिए आयरन के सोल्यूशन में से मैग्नीशियम ने आयरन को डिस्प्लेस करना स्टार्ट कर दिया है और खुद सॉल्यूशन में आना शुरू किया हुआ है.
ठीक है। यहां पर देखिए अब जिंक, जिंक भी आयरन से ज्यादा रिएक्टिव है। ओके, सो जिंक के अभी रिएक्शन में टाइम लगेगा। बाकी जिंक मेटल पे आप देखिए एक इस सॉल्यूशन में भी आप देखेंगे इसका कलर, क्योंकि अभी आयरन का 3+ हो गया था तो इसका कलर हमें ब्राउन दिख रहा था, कुछ समय के बाद ये व्हाइट हो जाएगा क्योंकि यहां पर रिएक्शन हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि जिंक इज मोर रिएक्टिव देन आयरन, सो जिंक डिस्प्लेसेस द आयरन स्लोली, ठीक है। और आयरन में आयरन का कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, इसलिए यहां कोई भी रिएक्शन नहीं होगी, ठीक है। यहां रिएक्शन सेकेंड इसमें रिएक्शन हो रही है और इसमें नहीं हो रही है, इसमें रिएक्शन हो रही है। कॉपर कम रिएक्टिव था इसलिए रिएक्शन नहीं करेगा, मैग्नीशियम बहुत रिएक्टिव है, जिंक भी रिएक्टिव है, तो ये दोनों आयरन से रिएक्शन कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज जिंक। ओके, जिंक सल्फेट की हम बात कर रहे हैं, तो जिंक सल्फेट में आप देखेंगे आयरन से कोई रिएक्शन नहीं हो रही है, जिंक की जिंक से कोई रिएक्शन नहीं होगी, जिंक की कॉपर से भी कोई रिएक्शन नहीं होगी, क्योंकि कॉपर मेटल जिंक आयन को डिस्प्लेस नहीं कर पा रहा है क्योंकि कॉपर कम रिएक्टिव है। लेकिन आप यहां देखेंगे इसमें मैग्नीशियम के केस में, मैग्नीशियम रिबिन में आप बहुत ध्यान से देखिए रिएक्शन हो रही है, यहां पर आपको दिख रही होगी रिएक्शन, ये बबल्स आ रहे हैं आप देख पा रहे हैं, रिएक्शन चल रही है। मैं इसको उठा के आपको दिखा देती हूँ, ये इसे थोड़ा सा हिलाऊंगी मैं, ठीक है। ये देखिए ये रिएक्शन हो रही है, बहुत आराम से आप अच्छे से देख पा रहे हैं, ये बबलिंग भी हो रही है, मतलब डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन चल रही है, ठीक है। तो इन चारों सेट में हमने एक बात ऑब्जर्व की है कि मैग्नीशियम यदि जिंक को डिस्प्लेस कर रहा है, इसका मतलब मैग्नीशियम जिंक से ज्यादा रिएक्टिव है, ठीक है। इधर आते हैं, यहां जिंक और मैग्नीशियम दोनों आयरन को डिस्प्लेस कर रहे हैं, इसका मतलब तो यही निकला ना कि आयरन से ज्यादा रिएक्टिव मैग्नीशियम एंड जिंक है, ठीक है। हम यहां आते हैं, अब हम देखते हैं मैग्नीशियम सल्फेट की बात करें, मैग्नीशियम अभी तक इन कॉम्बिनेशन में सबसे ज्यादा रिएक्टिव मिला है, ठीक है। तो जब मैग्नीशियम सबसे ज्यादा रिएक्टिव है तो मैग्नीशियम सल्फेट के सोल्यूशन में से कोई भी मेटल उसे डिस्प्लेस कर ही नहीं सकता है, इसलिए यहां पर कोई रिएक्शन नहीं हो रही है, क्लियर है। लास्ट हम आते हैं कॉपर के सोल्यूशन में, अब आप देखिए थोड़ा टाइम हो चुका है, यहां पर कलर चेंज होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। मैग्नीशियम, ये कॉपर का हमारा ओरिजिनल कलर था, ये थोड़ा सा फेड पड़ गया है, क्यों? क्योंकि मैग्नीशियम ने कॉपर को डिस्प्लेस करना स्टार्ट कर दिया है पहली बार, ठीक है। और इसमें यदि हम एक मिनट इसको ट्राई करके देखते हैं, हमने आप इस टेस्ट ट्यूब को बहुत ध्यान से देखिए, इस टेस्ट ट्यूब में नीचे ये थोड़ा सा ब्राउन डिपोजिशन स्टार्ट हो गया है, तो वो ब्राउन डिपोजिशन किसका है? कॉपर का, ठीक है। कॉपर का कलर चेंज हो रहा है, कलर क्यों चेंज हो रहा है? क्योंकि यहां पर मैग्नीशियम सल्फेट का फॉर्मेशन हो रहा है, और मैग्नीशियम सल्फेट तो ब्लू कलर का नहीं होता है, इसलिए ब्लू कलर में चेंजेस आना चालू हो गया। यहां देखिए जिंक मेटल हमने सिल्वरी व्हाइट डाला था, लेकिन अब ये देखिए ब्राउन हो रहा है, इसका मतलब इसमें क्या हो रहा है? ये कॉपर डिपॉजिट हो रहा है, तो कॉपर से जिंक भी रिएक्शन कर रहा है, मैग्नीशियम भी रिएक्शन कर रहा है। और यहां आप देखेंगे ऊपर थोड़ा सा ग्रीनिश कलर दिख रहा है, ये ग्रीनिश कलर किसका है? ये फेरस सल्फेट का है, ये फेरस सल्फेट का है, क्यों है? क्योंकि आयरन ने कॉपर सल्फेट में से कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया और सॉल्यूशन का वो पार्ट बन गया, तो फेरस सल्फेट ग्रीनिश कलर का होता है, इसलिए ये ग्रीन कलर का दिख रहा है। सो बाय दिस एक्टिविटी वी कंक्लूड दैट द हाईली रिएक्टिव मेटल इज मैग्नीशियम, देन जिंक, देन आयरन, देन कॉपर। ओके, नाउ वी विल डिस्कस द क्वेश्चन आंसर्स। सो पेज नंबर 46 इन एनसीईआरटी, क्वेश्चन नंबर 1, Why is sodium kept immersed in kerosene oil? Sodium, potassium, इनको हम kerosene oil में immersed रखते हैं. Why? Because they are highly reactive and they catches fire when we expose it air. जैसे वो air के contact में, क्यों? क्योंकि वो react करते हैं, oxide भी बनाते हैं, air में जो moisture present है उससे reaction करके वो hydrogen gas release करते हैं, और being a exothermic reaction,
the liberated hydrogen catches fire. So we should keep sodium and potassium immersed in kerosene oil. Second, write questions for the reaction. Iron with steam. Iron with steam. Okay. Iron plus steam. Steam means H2O. यहाँ आप लिख देंगे steam or you can write gas or simple G. Okay. And put a symbol of heat. ये heat का symbol आप इसे लिखेंगे वहां. Then Fe3O4 plus H2. Again, balance this equation also. 3 Fe, 4 H2O. 4 H2 because we want 4 oxygen. This is balanced equation. Next, first steam reaction and second one is calcium and potassium with water. Calcium and potassium with water. K, potassium plus H2O. Ca plus H2O. So they form KOH plus hydrogen. Calcium is also reacted with water and form calcium hydroxide and H2. Okay, these are the reactions of potassium and calcium with water. Next is, first I will write question and after that I will explain it. Okay, this is question number 3. Question number 3 and page number 46. Page number 46 ka question number 3. Okay. So, data, you are provided with this data. Metal A, B, C, D. Immerse in ferrosulfate. A metal, put in ferrosulfate solution, copper sulfate solution, zinc sulfate solution and silver nitrate solution. So these are the observation. Same B metal immersed in ferrosulfate, copper sulfate, zinc sulfate and silver nitrate and so on. So on the basis of these data, we have to solve some questions. So first hai, which is the most reactive metal? Among 4 metals, which is the most reactive metal? See the table. B displaces the FeSO4. Okay? मतलब iron को B ने displace किया, लेकिन A, C और D नहीं कर पा रहा है. तो सबसे ज्यादा reactive metal हुआ B. B सबसे ज्यादा reactive हुआ. Okay? Highly reactive कौन सा हुआ? B. क्योंकि B बस है जो कि ferrous में से ferrous को displace कर रहा है, iron को displace कर रहा है. Next. Next question is, what would you observe if it is added to a solution of copper sulfate solution? B metal ko, suppose hum copper sulfate solution mein dip kar rahe hain. Observe if B is added to a copper sulfate solution. आयरन को डिस्प्लेस कर रहा है, मतलब आयरन से तो ज्यादा रिएक्टिव है ये बी. और हम बहुत अच्छे से जानते हैं कॉपर जो है वो आयरन से भी कम रिएक्टिव है. ठीक है, तो बी आयरन और कॉपर में से सबसे ज्यादा रिएक्टिव अब बी हुआ, क्योंकि बी तो आयरन से भी ज्यादा रिएक्टिव है. तो कॉपर सल्फेट के साथ क्या होगा? डेफिनेटली कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में से कॉपर को भी डिस्प्लेस कर देगा. ओके, सो कलर ऑफ सॉल्यूशन बिकम्स फेडेड. तो जो ब्लू कलर है उसका वो धीरे धीरे फेडेड होता जाएगा. फिर से कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में सपोज हम बी को इमर्स्ड करते हैं. ओके, सो आयरन और कॉपर की रिएक्टिविटी आपको पता है, आयरन ज्यादा रिएक्टिव है कॉपर से, मीन्स कॉपर आयरन से तो कम रिएक्टिव है और बी आयरन से ज्यादा रिएक्टिव है. तो इन तीनों में यदि सीक्वेंस हम रखें, ऑर्डर रखें, तो बी पहले आएगा,
फिर उससे कम रिएक्टिव आयरन आएगा, उससे भी कम रिएक्टिव कॉपर आएगा. क्लियर है? सो क्या होगा, डिस्प्लेस कर देगा तो फेडेड हो जाएगा ब्लू कलर सॉल्यूशन का. एंड थर्ड क्वेश्चन इज अरेंज द मेटल्स ए बी सी एंड डी इन द ऑर्डर ऑफ डिक्रीजिंग रिएक्टिविटी. अब हमें इन सारे मेटल को अरेंज करना है डिक्रीजिंग ऑर्डर में. ये तो कंफर्म हो गया डेटा को देख के कि बी सबसे ज्यादा रिएक्टिव है. सेकेंड, ए ने इसे डिस्प्लेस किया है कॉपर को, ए ने कॉपर को डिस्प्लेस किया है लेकिन सी और डी नहीं कर पा रहा है. क्लियर है? सी और डी नहीं कर पा रहे हैं. साफ है कि बी ए बी को डिस्प्लेस नहीं कर रहा है, ठीक है, लेकिन कॉपर को डिस्प्लेस कर दे रहा है. तो अब हमारे पास कंक्लूजन मिल रहा है, इन दोनों को पहले अपन चेक करते हैं, तो ज्यादा रिएक्टिव बी है और ए उससे कम रिएक्टिव है. तो हम अभी यहां पर ये साइन हो सकता है इसे हमें चेंज करना पड़े, लेकिन इतना कंक्लूजन तो हमें मिला. नेक्स्ट, वॉट अबाउट सी? सी डिस्प्लेसेस द सिल्वर फ्रॉम सिल्वर नाइट्रेट सोल्यूशन, बट डी, डी ने तो किसी को भी डिस्प्लेस नहीं किया. डी किसी को भी डिस्प्लेस नहीं कर पा रहा है, इट मीन्स लीस्ट रिएक्टिव अमंग ऑल द फोर मेटल्स. सो द सीक्वेंस विल बी सी एंड डी. इस सीक्वेंस में इनकी रिएक्टिविटी होगी तो डिक्रीजिंग ऑर्डर क्या मिलेगा, बी इज हाईली रिएक्टिव देन ए, देन सी इज लेस रिएक्टिव देन ए, एंड डी इज द लीस्ट रिएक्टिव अमंग ऑल द फोर एलिमेंट्स, फोर मेटल्स. क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन इज Which gas is produced when dilute hydrochloric acid is added to the HCl? की इतने सारे मेटल्स से अपने रिएक्शन की थी, ये आप खुद सॉल्व करेंगे और रिएक्शन बनाएंगे. ओके, लास्ट है, what would you observe when zinc is added to the solution of iron sulfate? ये भी रिएक्शन आपने किए, आयरन से ज्यादा रिएक्टिव है जिंक, तो जिंक क्या करेगा, आयरन को रिप्लेस कर देगा उसके सॉल्ट में से. ठीक है, सो दिस इज द डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन एंड रिएक्शन विथ